बाथरूम से बाहर लेकर आए हैं, लोग बाथरूम में जाते हैं, हम बाहर लेकर आए हैं। ये तहसीलदार करनाल के हाल है। तो तहसीलदार है वो मौके से भाग गई हैं, बाथरूम में छुप गई थी और डीआरओ खुद मौके पर पहुंचे हैं। डीआरओ खुद मौके पर पहुंचे और इनकी रजिस्ट्री नहीं हो रही, इसलिए यहाँ पर विवाद हो रहा है। और ये देखिए लोग किस तरह से परेशान है। करनाल की महिला तहसीलदार ललिता, इधर से देखिए दरवाजा बंद है, दिखाइए एक बार। ये देखिए इधर से दरवाजा बंद है। मैम आप लोग आपसे बात करने के लिए बाहर खड़े हैं, मैडम आप उनसे बात क्यों नहीं कर रहे? आप तहसीलदार है करनाल की, लोगों को क्यों परेशान किया हुआ है आपने? मैडम आप बात कीजिए ना, आप अपनी जवाबदेही से थोड़ा भाग सकते हैं। पहले आप ये देखिए यहाँ पे कितने लोग खड़े हैं, आप लोगों का काम नहीं कर रहे। आप लोगों का काम क्यों नहीं कर रहे मैडम? क्या दिक्कत आ रही है? परेशान करती है मैडम, चक्कर लगाती जान के भी मेरे पास आए। आप मैडम क्यों परेशान कर रहे हैं? कोई ऐसी तहसील है जहाँ पे लोग आपसे परेशान ना हो? मैडम जवाब दो इनकी बात। आप आधे घंटे से बाथरूम में छुपी हुई है मैडम। लोग यहाँ पे ये देखिए कितने लोग खड़े हैं, ये पब्लिक खड़ी है। सीएम की कॉन्स्टिट्यूंसी, आपको कोई परवाह नहीं है कि हम लोगों का कोई काम नहीं करते? बाथरूम में छुपकर क्या लोगों के काम करने से बचा जा सकता है? ये सबसे, अब देखिए बिना कागज को चेक किए साइन किए जा रहे हैं। अब तहसीलदार मैडम के जो साइन है, ये देखिए बिना चेक किए, कोई कागज की चेकिंग नहीं हो रही और अब यहाँ पर साइन किए जा रहे हैं, धड़ाधड़ साइन किए जा रहे हैं। दोस्तों यही है वो वीडियो जिसकी वजह से आकर्षण उपल को जेल में बंद कर दिया गया। पत्रकारों पे नाम है, पत्रकार जागो, पत्रकार जागो, पत्रकार जागो, वरना बहुत देर हो जाएगी। दोस्तों कल के करनाल के घटनाक्रम को कौन नहीं जानता, प्रदेश भर में उसकी घोर निंदा हो रही है। पत्रकार आकर्षण उपल को, जनता की आवाज़ उठाने वाले पत्रकार उपल को प्रशासन द्वारा विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज कर कर उसको अंदर रख दिया, गिरफ्तार कर लिया। तो दोस्तों क्या ये लोकतंत्र का जो चौथा स्तंभ पर, उस पर कितना बड़ा वार सरकार द्वारा ही किया जा रहा है। तो दोस्तों मैं ये एक चीज़ ये बताना चाहूँगा, क्या पत्रकारों को इसके लिए आगे नहीं आना चाहिए? क्या पत्रकारों को ये फ़र्ज नहीं बनता कि एक विशेष दल को अपील की जाए? ये राजनीतिक मुद्दा नहीं है, बेसिकली ये लोकतंत्र का मुद्दा है। राजनीतिक मुद्दा इसे मत बनाइए, क्योंकि यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कितनी वीडियोज़ ये रिलीज हुई, हर एक चैनल इस वीडियो को दिखा रहा है, परंतु आप ये समझिए कि ये मुद्दा राजनीतिक मुद्दा नहीं, लोकतंत्र को खतरे का मुद्दा है। क्योंकि अगर किसी व्यक्ति ने लोकतंत्र के खिलाफ, लोकतंत्र में अगर कोई तानाशाही सरकार के खिलाफ इस बात को दिखा रहा है, सीधा लाइव वीडियो में दिखा रहा है कि आप किस तरीके से जनता के काम ना करके, या अगर उसमें कोई भी आपको लगता है गलती है, उसको बैठकर समझौते से बात की जा सकती है, उसके लिए उसको पूछताछ की जा सकती है, संबंधित नोटिस भेजा जा सकता है। परंतु आप देख सकते हो कि कितने ही ऐसे महिलाओं के उत्पीड़न के मामले हैं, जैसे आप मान लीजिए आप खेल मंत्री का मामला ले लीजिए, या अगर मैं बात करूँ भुजभूषण जी का ले लीजिए, उन पर कितनी यातनाएं, कितने मुकदमे हुए हैं, परंतु उसके बावजूद भी उन पे पूछताछ के अलावा कुछ नहीं हुआ, इस तरीके से उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया। तो दोस्तों मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ कि क्या पत्रकारों को आगे नहीं आना चाहिए? क्या उस पत्रकार की हर एक आकर्षण उपल बन सकता है? क्योंकि आकर्षण उपल ने क्या किया, आकर्षण उपल ने जनता की आवाज़ जो है, ये वो सरकार के खिलाफ ही नहीं बोलता, वो विपक्ष को भी कहता है। सरकार से तो क्वेश्चनिंग होगी क्योंकि वो पक्ष में है, वो सत्ता अभी सत्ताधीन है, तो उससे बात की जा सकती है, उससे बात पूछा जाएगा कि यहाँ पर ऐसा क्यों, क्योंकि वो सभी लोगों के हित की बात करता है, वो सभी लोगों के पक्ष की बात करता है। वो किसी गरीब के मसीहा बनकर कहता है, अमीर को कहता है कि आप उनकी मदद करो। कितने गरीब अमीर, अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो आज उसके समर्थन में सैकड़ों का, हजारों का जो जन सैलाब है वो नहीं होता। तो दोस्तों पत्रकारों को एक मैसेज है, कुछ पत्रकार उनके खिलाफ लिख रहे हैं, उनके खिलाफ बोल रहे हैं, तो पत्रकारों अपनी कदर समझो, अपनी वैल्यू अपने आप ही मत गिराओ, क्योंकि अगर आपने अपनी वैल्यू नहीं समझी तो कोई आपकी वैल्यू समझने वाला नहीं है। जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, साथ के साथ शेयर, लाइक, कमेंट जरूर करें। अगर पत्रकार आकर्षण उपल के पक्ष में हो या आप उसकी बात से सहमत नहीं हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। आपकी राय हमेशा सब लोगों के काम आएगी। हो सकता है आकर्षण उपल का वो पहलू गलत ना हो, गलत हो, परंतु उसका जो पर्पस है वो बिल्कुल सही था, सही था, सही था। मैं सैल्यूट करता हूं पत्रकार आकर्षण उपल को। धन्यवाद। मेरी वीडियो में शेयर, लाइक, कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।